लंबा एक देखो कितना है इसमें, ये लंबा इधर है, 2 लंबे ये ले आएंगे, 2 छोटे आएंगे। ओके ऊंचाई ठंड उधर के सारे बात स्टार्ट करने का मार्केट नहीं है, वाइट कलर है ना पानी ये डाल है भाई घर के भरावा नहीं नहीं मैं क्या देगी ना वो मैं झूठ नहीं बोल रहा मैं ना कैमरा खड़ी होगी ना मुक्का भी दूर है कैमरा लगेगा इसीलिए बोल्ड है मुझे
उन्हें इस अंदाजा लाया ना कि तुम जरा ना जल्दी उठे तो हो सकते। नीचे कर दो। QZ13 का कैम शाफ्ट लॉक करने का टाइमिंग का, ये लंकी खोल देना। ये पिन, ये रहा, ये कट है, ये इसमें बैठेगा। अभी इसको इधर डाल के ये कट, ये इधर बैठ गया। इंसर्ट पिन, ये इधर आएगा। अभी मैं घुमाता हूँ, ये इधर डालना है क्रैंक लॉक करने के लिए। ये पिन इधर आ गया, ये लॉक इधर बैठ गया। ये ग्रीन तक, हाउसिंग है। दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, 9, 10, 11, 12, 13 मेडल सील वाला गुटका है। ये बोल्ट इधर आ गया। शाहजी ने टॉर्क किधर किया? ये टेपर वाला साइड, ये टेपर है, ये प्लेट है, ये टेपर वाला अंदर जाएगा। देयर, इसका कैमशाफ्ट का गियर है। गियर है, तो ये गियर डाल देना।
लेकिन ये गियर लूज रखना। ये टेपर वाला साइड जो है ये बाहर, ये प्लेट वाला अंदर रखना। ये भी 160 टार्क मारेंगे, 160 न्यूटन मीटर। एक, दो, कुछ नहीं करना आपको। इसका पीछे वाला सील है इंस्टॉल है। ये इधर ऑयल जेट आएगा, इसका मक्की इस साइड पे आएगा, ऑयल जेट के अपोजिट में, ये ऑयल जेट के अपोजिट में आएगा। ये इसका आ गया ऑयल वाला, ऑयल वाले रिंग पे ये नंबर है, नंबर ऊपर रिंग है, ये मेडल, ये इधर आना है, ये वाला टॉप रिंग है। ये मक्की वाला साइड जो है ना कैम शाफ्ट वाले साइड पे आएगा। ये ऑयल वाला रिंग ऑयल जेट के अपोजिट में, मिडल रिंग ऑयल जेट वाले साइड पे, टॉप रिंग ऑयल जेट के अपोजिट में। हाँ मदर, हाँ हाँ सही है।